सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय सेकंड वीडियो इन ट्रक्स ऑफ यूरोप 3। तो आज हम आपको सिखाएंगे कि गेट जॉब कैसे करें, मतलब कि ट्रक्स ऑफ यूरोप 3 में जॉब कैसे ले। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को यहीं पे। तो हम स्टार्ट करें गेट अ जॉब, ऐसे मिल जाएगी गाइस। आप यहाँ पे सेकंड कर सकते हैं गाइस, सेकंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ हमें ये लेना। ओके गाइस, ओके गाइस, ओके गाइस। और ड्राइवर को नींद आ रही है गाइस, मैं अभी वो कर रहा हूँ, कैमरा चेंज कर लिया गाइस मैंने। डेस्टिनेशन पे पहुंच चुके हैं गाइस। ये डेस्टिनेशन पे पहुंचेंगे। तो गाइस थोड़ा तो गाइस पहली वीडियो में आपने देखा होगा कि मैं उस वीडियो में कितना बचा रहा था। मेरी फर्स्ट वीडियो था, इसलिए मैं घबरा रहा था क्योंकि पहली वीडियो थी ना गाइस, और मैं वो वीडियो देख के हंसती रहा, देख के इस वीडियो में भी मैं थोड़ा हिचका रहा हूँ, लेकिन ज़्यादा कोई नहीं। कैमरा में चेक अभी इतना वो नहीं है। पेट्रोल तो है गाइस, लेकिन थोड़ा टंकी फुल करा लेते हैं। तो गाइस अभी हमने टंकी फुल करा ली, तो चलते हैं अपने डेस्टिनेशन।
आप बने रहना हमारी वीडियो पर, लाइक करना, सब्सक्राइब करना और कमेंट करना भूलना मत गाइस प्लीज। बस सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट कर देना। लाइक शेयर सब्सक्राइब छन से जो छूट गई सपना। साइड में लगा दूंगा। तो गाइस वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी तो इस वीडियो को लाइक करते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, लाइक कमेंट शेयर जरूर करना गाइस प्लीज। लाइक कमेंट शेयर करना, लाइक कमेंट शेयर जरूर करना गाइस और सब्सक्राइब करना मत भूलना। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय।